तो गाइज़ मेरे पास है 2 फ़ोन, एक है जो जिससे मैं वीडियो बना रहा हूँ iPhone 14 Pro Max, और दूसरा है वीवो का, ठीक है। चेक करते हैं किसका मतलब चाँद को कौन अच्छे से दिखा पाता है, ठीक है। ये मैंने मैक्स जूम कर रहा हूँ इसका, ठीक है। ये देखो इसका मैक्स जूम, और चाँद इस तरह से दिख रहा है, ठीक है। अब मैं वीवो के फ़ोन से करूँगा, चेक करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये 5x पे है, ठीक है, 10x, 20x, देख रहे हो गाइस। जो मेरे हाथ पे ये है 36,000 का फ़ोन, और जो ये जिससे वीडियो बन रहा है ये है 1.5 लाख का। अंतर देख रहे हो गाइस। वीवो के फ़ोन ने iPhone 14 Pro Max से बेटर जूमिंग है, बताओ यार ऐसे कैसे हो सकता है।